नमस्ते दोस्तों, साहित्य कोश के इस विशेष मंच पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम हिंदी साहित्य की उस मशाल को थामने जा रहे हैं जिसकी चमक दशकों बाद भी फीकी नहीं पड़ी। हम बात कर रहे हैं राष्ट्र कवि रामधारी सिंह दिनकर जी की अमर रचना रश्मि रथी की। रश्मि रथी यानी सूर्य की किरणों वाला रथ। ये केवल एक काव्य नहीं बल्कि महाभारत के सबसे उपेक्षित, सबसे दानवीर और सबसे शक्तिशाली योद्धा सूर्यपुत्र कर्ण के स्वाभिमान, संघर्ष और उनकी अडिग वीरता की महागाथा है। अक्सर हम इतिहास को विजेताओं की नज़र से देखते हैं, लेकिन रश्मि रथी हमें उस योद्धा की नज़र से इतिहास दिखाती है जिसने अपनी जाति, अपने कुल और अपनी नियति से लड़कर खुद को महानायक साबित किया। हमने तय किया है कि हम इस महान महाकाव्य का पूरा पाठ करेंगे, लेकिन जल्दबाजी में नहीं बल्कि गहराई के साथ। हम इसे अलग अलग भागों में बांटेंगे, जहां हर वीडियो में हम लगभग 10 मिनट तक रश्मि रथी के एक एक सर्ग और उसकी व्याख्या को समझेंगे। तो चलिए आज से शुरू करते हैं रश्मि रथी का ये सफ़र। उठाइए अपनी कल्पना के धनुष और उतरिए मेरे साथ कुरुक्षेत्र के उस मैदान में जहां शब्दों की गूंज आज भी सुनाई देती है। बिना देर किए शुरू करते हैं रश्मि रथी का प्रथम सर्ग। रथ के अश्व नहीं डेस्टिनी खींचे डोरे, अंधियारे कुल में सूरज की किरणें बोए। मैं रश्मि रथी हूँ, भाग्य से लड़ता हूँ, हर तीर पे अपना मान लिखता हूँ। रश्मि रथी शीतल विरल एक कानन शोभित आदित्य का के ऊपर, कहीं उत्स प्रस्त्रवन चमकते झरते कहीं शुभ निर्झर। जहाँ भूमि समतल सुंदर है नहीं दिखते हैं पहन, हरियाली के बीच खड़ा है विस्तृत एक उटज पावन। आस पास कुछ कटे हुए पीले धन खेत सुहाते हैं, शर्षक मूसल गिलहारी कबूतर घूम घूम कण खाते हैं। कुछ तंद्रिल अलसित बैठे हैं, कुछ करते शिशु का लेहन, कुछ खाते शकल्य दिखते बड़े तुष्ट सारे गोधन। हवा अपनी बुझ चुकी गंध से वायु अभी परमाती है, भीनी भीनी महत्राण में मादकता पहुँचती है। धूम धूम चर्चित लगते हैं तरु के शाम छदन कैसे, झपक रहे हो शिशु के अलसित कजरारे लोचन जैसे। बैठे हुए सुखदा तप में मृग रोम मंथन करते हैं, मन के जीव विवर से बाहर हो विषक्त विचराते हैं। सूख रहे चीवर रसाल की नन्ही झुकी टहनियों पर, नीचे बिखरे हुए पड़े हैं गुद से चिकने पत्थर। वज्रभाग पलाश कमंडल एक और तप के साधन, एक और है टंगे धनुष तूनीर तीर बरजे भीषण। चमक रहा तृणकुटी द्वार पर एक परशु आभाशाली, लौह दंड पर जड़ित पड़ा हो मानो अर्ध अंशुमाली। अजिदर्भ पलाश कमंडल एक और तप के साधन, एक और है टंगे धनुष तूनीर तीर बरजे भीषण। चमक रहा तृणकुटी द्वार पर एक परशु आभाशाली, लौह दंड पर जड़ित पड़ा हो मानो अर्ध अंशुमाली। शीतल विरलेक कानन शोभित आदित्य का के ऊपर, कहीं उत्स प्रस्त्रवन चमकते झरते कहीं शुभ निर्झर। जहाँ भूमि समतल सुंदर है नहीं दिखते हैं पहन, हरियाली के बीच खड़ा है विस्तृत एक उटज पावन। आस पास कुछ कटे हुए पीले धन खेत सुहाते हैं, शशक मूस गिलहरी कबूतर घूम घूम कण खाते हैं। कुछ तंद्रिल अलसित बैठे हैं, कुछ करते शिशु कले
कुछ खाते शकल्य दिखते बड़े दुष्ट सारे गोधन। हवन अग्नि बुझ चुकी, गंध से वायु अभी परमाती है। भीनी भीनी मह प्राण में माँ दत्ता पहुँचती है। धूम धूम चर्चित लगते हैं तरु के श्याम छदन कैसे, झपक रहे हो शिशु के अलसित कजरार लोचन जैसे। बैठे हुए सुखदा तप में मृग रो मंथन करते हैं। मन के जीव विवर से बाहर हो विशब्द विचरते हैं। सूख रहे चीवर रसाल की नन्ही झुकी टहनियों पर, नीचे बिखरे हुए पड़े हैं गुद से चिकने पत्थर। अजनर्भ पलाश कबंध हो एक ओर तप के साधन, एक ओर है टंगे धनुष तूणीर तीर बरझे भीषण। चमक रहा तृणकुटी द्वार पर एक परशु आभाशाली, लौह दंड पर जड़ित पड़ा हो मानो अर्ध अंशुमाली। शीतल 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 विरल एक कानन शोभित अधित्यका के ऊपर, कहीं उत्स प्रस्त्रवन चमकते झरते कहीं शुभ निर्झर। जहाँ भूमि समतल सुंदर है नहीं दिखते हैं पहन, हरियाली के बीच खड़ा है विस्तृत एक उटज पावन। आस पास कुछ कटे हुए पीले घन खेत सुहाते हैं। शशक मूस गिलहरी कबूतर घूम घूम कन खाते हैं। कुछ तंद्र ललसित बैठे हैं, कुछ करते शिशु कलेहन। कुछ खाते शकल्य दिखते बड़े दुष्ट सारे गोधन। हवन अग्नि बुझ चुकी, गंध से वायु अभी परमाती है। भीनी भीनी मह प्राण में माँ दत्ता पहुँचती है। धूम धूम चर्चित लगते हैं तरु के श्याम छदन कैसे, झपक रहे हो शिशु के अलसित कजरारे लोचन जैसे। बैठे हुए सुख रातक में मृग रो मंथन करते हैं। मन के जीव विवर से बाहर हो विश्रब्द विचरते हैं। सूख रहे चीवर रसाल की नन्ही झुकी टहनियों पर, नीचे बिखरे हुए पड़े हैं गुद से चिकने पत्थर। अजिमल पलाश कमंडल एक ओर तप के साधन, एक ओर है टंगे धनुष तूणीर तीर बरझे भीषण। चमक रहा तृणकुटी द्वार पर एक परशु आभाशाली, लौह दंड पर जड़ित पड़ा हो मानो अर्ध अंशुमाली। शीतल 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 विरलेक कानन शोभित अधित्यका के ऊपर, कहीं उत्स प्रस्त्रवन चमकते झरते कहीं शुभ निर्झर। जहाँ भूमि समतल सुंदर है नहीं दिखते हैं पहन, हरियाली के बीच खड़ा है विस्तृत के उटज पावन। शीतल विरलेख कानन शोभित अधित्यका के ऊपर, कहीं उत्स प्रस्रवन चमकते झरते कहीं शुभ निर्झर। जहाँ भूमि समतल सुंदर है नहीं दिखते हैं पहन, हरियाली के बीच खड़ा है विस्तृत एक उटज पावन। आस पास कुछ कटे हुए पीले धन खेत सुहाते हैं। शशक मूस गिलहरी कबूतर घूम घूम कर खाते हैं। कुछ तंद्र ललसित बैठे हैं, कुछ करते शिशु कलेहन। कुछ खाते शकल्य दिखते बड़े दुष्ट सारे गोधन। हवन अग्नि बुझ चुकी, गंध से वायु अभी परमाती है। भीनी भीनी मह प्राण में माँ दत्ता पहुँचती है। धूम धूम चर्चित लगते हैं तरु के श्याम छदन कैसे, झपक रहे हो शिशु के अलसित कजरारे लोचन जैसे। नमस्ते दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। ख्वाब
ख्वाबों की दुनिया, लफ्जों का जहां, मिलता है सब कुछ यहाँ पे, हाँ यहाँ। ज्ञान का सागर अनमोल मोटी है, हर पन्ने पे एक नई रोशनी होती है। ये है आपका साहित्य कोश, साहित्य कोश, दिल को दे सुकून, रूह को संतोष। रूह को संतोष। इस सफर में जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।